प्रिय मित्रों नमस्कार। मैं हूं ज्योतिषाचार्य वेदव्यास सोनी। चुटकी भर नमक, चुटकी भर हल्दी, चुटकी भर सौंठ, तीनों को मिक्स करके सुबह शाम गर्म पानी से लेने से खांसी, जुखाम, बुखार तीनों 2 दिन में ठीक हो जाते हैं मित्रों। दूसरा उपाय है मुलेठी कूट करके भी सुबह शाम ले सकते हैं, या मुलेठी की लकड़ी आती है, इसे सुबह दोपहर शाम चबाते रहें सुपारी की तरह, और इसके कस को अपने अंदर लेते रहें तो इससे आपकी खांसी दूर हो जाएगी और आप बेहद स्वस्थ हो जाएंगे। नमस्कार मित्रों।